अच्छा एक बार चलो ट्राई करते हैं बैक में थोड़ा देखते हैं कि ये थोड़ा सा गहरा खेत है और ये थोड़ा सा ऊंचा पर है, थोड़ा सा देखते हैं इसको क्या होता है। चलो भाई अब देखते हैं थोड़ा बैक में यहाँ पर चढ़ाई कर रही है कि नहीं कर रही है। हमारे उम्मीद से तो नहीं करेगी, लेकिन फिर भी देखते हैं, भूमिपुत्रा है क्या पता। चलो क्या हो जाएगा उसे हाउस लेगा वो।